नमस्ते दोस्तों, मेरा वीडियो पर आप सभी का स्वागत है। आशा करते हैं आप सब अच्छे ही होंगे। तो मेरा वीडियो का थंबनेल और टाइटल से तो पता चल ही गया है आज का वीडियो किसके ऊपर है। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। चलिए अब अनबॉक्स स्टार्ट करते हैं। मेरा जो डिजीमोड स्ट्रोम बॉक्स 30 वाट का ब्लूटूथ स्पीकर है वो आज डिलीवर हो गया है। तो ये कुछ वेबसाइट पर 30 वाट लिखा है तो कुछ वेबसाइट पर 80 वाट भी दिखा रहा है। तो मुझे मालूम नहीं है, ये जब इसका टीयर डाउन करूँगा तभी पता चलेगा ये असल में कितने वाट का है। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का ये अनबॉक्सिंग वीडियो। इस बॉक्स के अंदर इसका मेन जो पैकिंग है वो ये है। इसका मेन पैकिंग देख लीजिए, ये D1322 करके लिखा हुआ है। यहाँ पर सब कुछ दे रखा है। इसका पोर्टेबल वायरलेस स्पीकर, एक्स्ट्रा बेस, TWS, माइक्रो SD, USB, FM और माइक्रोफोन का भी सपोर्ट है। डिजीमोड ब्रांड का है। तो देख लीजिए, ब्लूटूथ वर्जन 5.4 है। वर्किंग डिस्टेंस 10 मीटर है। फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स 120 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज है। बैटरी कैपेसिटी 3.7 वोल्ट 3000 mAh का है। पावर सप्लाई DC 5 वोल्ट का है। प्लेबैक टाइम 5 आवर्स है। चार्जिंग टाइम 1 आवर है। इनपुट वगैरह सब कुछ दिया हुआ है। नीचे ISI का जो बैंडिंग होता है वो भी है। तो यहाँ पर कुछ की हाईलाइट दिया हुआ है, आप लोग चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं पॉज करके। चलिए ओपन करते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, अंदर से पे Type-C to Type-A चार्जिंग केबल है। इसको साइड कर देते हैं। और एक डॉक्यूमेंटेशन है, ये कुछ काम का नहीं है। तो चलिए बॉक्स को हटा देते हैं। और ये है इसका मेन यूनिट। तो दिखने में तो काफ़ी बढ़िया है। देख लीजिए, यहाँ पर सिर्फ एक ही पैसिव रेडिएटर है। तो यहाँ पर एक कैरी करने के लिए एक स्ट्रैप दिया हुआ है। यहाँ पर कुछ बटन है। इधर इसका ऑन ऑफ का स्विच है। USB पोर्ट, Type-C पोर्ट, चिप SD कार्ड लगाने का एक स्लॉट है। नीचे कुछ भी नहीं है। देख लीजिए, यहाँ पर वॉल्यूम प्लस माइनस का बटन है। यहाँ पर 2 ड्राइवर लगा हुआ है। पीछे भी शायद कुछ है। तो जब इसका टीयर डाउन करूँगा तब पता चल जाएगा आप लोगों को। तो चलिए अब गाना प्ले करते हैं।
एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ टू बी ऑनेस्ट। तो ये जो प्रोडक्ट है ये अभी इसका करंट प्राइस चल रहा है 1999 रुपीज़। तो इस प्राइस रेंज के हिसाब से ये प्रोडक्ट काफ़ी बढ़िया है, आप लोग ज़रूर परचेस कर सकते हैं। हाँ, इस पे बैस थोड़ा सा कम फील होगा जो कि इस प्राइस रेंज के हिसाब से चल जाता है। तो ये आप लोगों को मूवी देखने के लिए, कोई क्रिकेट गेम, फुटबॉल गेम देखने के लिए काफ़ी बढ़िया मिलेगा। इसका जो वोकल है, जो लाउडनेस है वो काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी क्लियर है। इसको मैंने फुल वॉल्यूम पर आप लोगों को गाना प्ले करके भी सुना दिया है। तो चलिए, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया। तो प्लीज़ मेरा चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पर। आज के लिए इतना ही। नमस्ते, जय हिंद।